इतने ब्यूटीफुल प्लांट्स को देखकर भी आज बेटी हुई बहुत ज़्यादा नाराज़। हुआ कुछ ऐसे कि बेटी के स्कूल में आज अवार्ड फंक्शन था। मैं पहुंची स्कूल में, बेटी लेकर आई अवार्ड और मैं लेके आई प्लांट्स की कटिंग और रास्ते में से प्लांटर भी। मैंने आते ही सबसे पहले प्लांट्स को निकाला और आओ देखा ना ताओ, कुछ प्लांटर मेरे पास पहले ही मिट्टी से भरे हुए रखे थे। मैंने जाते ही सबसे पहले इन प्लांट्स को उन प्लांटर में ट्रांसफ़र किया और मैंने सोचा कि इतने दिनों से मैं इस प्लांट को ढूंढ रही थी, जीजी प्लांट को, और आज जाके मिला है तो कहीं ख़राब ना हो जाए। मैं 2 बार नर्सरी विजिट कर चुकी हूँ और महंगा होने की वजह से मैं हर बार इसको छोड़ के आ जाती। बेटी गुस्सा इसलिए थी, कहने लगी कि मम्मा आप तो मेरे स्कूल से भी प्लांट्स ले आए, कम से कम वहाँ से तो नहीं लेके आते। मैंने बोला बेटा मैंने तो परमिशन ली थी उनसे लेने के लिए। ये देखो मैंने सारी कटिंग्स रेडी की और इनको बारी बारी लगाया। क्या करूं, जब से प्लांट्स की दीवानगी सर पे चढ़ी है तब से हर जगह प्लांट्स ही प्लांट्स नज़र आते हैं। जहां भी जाती हूं यही दिखाई देते हैं और इनको लाए बगैर मेरे पे रहा नहीं जाता। ये देखो मदर नेचर भी आजकल मेरे को इतना सपोर्ट कर रही है कि जिस भी प्लांट की मैं विश करती हूँ वो कहीं ना कहीं से मेरे को मिल ही जाता है। मैं देखती कहीं पे हूँ, लाने की कहीं से सोचती हूँ और मिल कहीं और से जाता है। ऐसा होता है कि कहीं पे निगाहें और कहीं पे निशाना, पर मिल जाता है ज़रूर। मैंने सारे प्लांट्स को लगाया और देखो बेटी अवार्ड लेके खुश थी और मैं प्लांट्स लेके खुश थी। अब इन प्लांट्स की अपडेट मैं आने वाले दिनों में आपको देती रहूँगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। हर हर महादेव। आप भी प्लांट्स ज़रूर लगाएं।